तो दोस्तों क्या आपका भी मोबाइल में वॉइस को लेकर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, जो कि आपका ना तो गाना बजता है ना तो टीवी बजता है। आपको वॉइस का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है, जो कि दोस्तों सबसे पहले हम बता दें कि मेरा वीडियो अभी तक नहीं आ पा रहा है, लेकिन आज हम रेगुलरिटी वीडियो डालने के लिए कोशिश करेंगे दोस्तों, क्योंकि अभी हमारा न्यू घर बन रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमारा पीछे जो कि अभी हर हाल में छत ढला है दोस्तों। अब आपको यहीं पर इसी तरह से वीडियो देखने को मिल जाएंगे कुछ दिनों के बाद। फिर दोस्तों आपको हम अपनी मेन स्टेप जो न्यू स्टूडियो है वहाँ पर हम जा कर के अपना वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों चलिए बताते हैं कि आपको कैसे मतलब मोबाइल के वॉइस को प्रॉब्लम को क्या करते हैं कि सॉल्व करते हैं। जैसे कि जब कोई बच्चा क्या करते हैं कि न्यू मोबाइल लेता है तो उसके पास ना तो कुछ जैसे कि वॉइस के प्रॉब्लम बहुत सारे आते हैं, जो कि दोस्तों जो कि जैसे जब हम भी नए न्यू मोबाइल लिए थे, न्यू फ़ोन लिए थे, तो हमें भी वही प्रॉब्लम झेलना पड़ रहा था दोस्तों। हम सोचते हैं कि आपको ना झेलना पड़े। तो चलिए चलते वीडियो को करते स्टार्ट। नमस्कार दोस्तों, हम विष्णु प्रसाद जायसवाल, आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों चलिए चलते मोबाइल की स्क्रीन पर, आपको बताते हैं कि आपको वॉइस के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तो चलिए दोस्तों चलते मोबाइल की स्क्रीन पर। तो हम आ गए अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको दोस्तों क्या करना है कि सेटिंग को ओपन कर लेना है। दोस्तों सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको देखिए हर मोबाइल में हर तरह के सेटिंग मिलते हैं, जो कि दोस्तों आपको यहाँ पर एक लिखा होगा कि साउंड वाइब्रेशन पर। तो दोस्तों आपके इसी वॉइस वाइब्रेशन पर आपको क्या कर देना है कि क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए बहुत सारे हमारे जो कि साउंड आ जाते हैं। दोस्तों आपको समझ नहीं आता कि आपको कहाँ पर क्या करना है। दोस्तों जैसे कि आपके यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारे क्या होता है कि बल्ब जो गाना वाना बजाते हैं वो उसका साउंड हो गया। तो दोस्तों आपको यदि कम है तो वहाँ से कम तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या कर देना है कि फुल कर देना है। अब दोस्तों जैसे कि इसको हम बता दें, हम इसको अपने हिसाब पर करते हैं। अब आपके यहाँ पर देखिए कि कॉल वॉल्यूम यानी जो आपने बात करते हैं दोस्तों, यदि आपको फुल करके रखे हुए हैं तो दोस्तों आपको क्या करेंगे, वॉइस एकदम क्लियर आएगा, यानी फुल आवाज आएगी। दोस्तों यदि आपके यहाँ पर थोड़ा सा जितना कम करते हैं उसको दोस्तों आपको उतना ही कम आता है। दोस्तों हम यहाँ इसको अपने हिसाब पर कर लेते हैं। अब आपको दोस्तों यहाँ पर आ जाता है कि अलार्म। दोस्तों अलार्म पर आपके यहाँ पर देख सकते हैं मतलब एकदम कम रहता है, जो कि दोस्तों मैं इसको अपने हिसाब पर सेट करके रखें। दोस्तों आपको जैसा जितना आवाज़ चाहिए उतनी आवाज़ आप लोग कर सकते हैं। अब आपके यहाँ पर आ जाता है कि रिंग वॉल्यूम। तो दोस्तों आपके यहाँ पर रिंग वॉल्यूम पर क्लिक करके यहाँ पर देखिए कि जो आपका फोन आता है वहाँ पर ये हमारा सेट हो जाता है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर अपने मोबाइल हिसाब से करें हैं। अब आपको यहाँ पर दोस्तों आ जाते हैं कि नोटिफिकेशन वॉल्यूम। तो दोस्तों आपको यही वाला जो कि हर लोगों को प्रॉब्लम होता है, बोलते हैं कि हमारे में नोटिफिकेशन आया लेकिन आवाज़ क्यों नहीं करता। दोस्तों इसी को लेकर के बहुत परेशान हो। दोस्तों आपके यहाँ पर देखिए कि जैसे जब हम इसे फुल मतलब एकदम इसे क्या कर देते हैं कि कम कर देते तो हमारा कोई भी नोटिफिकेशन आएगा, आवाज़ नहीं आएगा। दोस्तों इसको आपको क्या कर देंगे कि फुल करके रखना है। ये देखिए अभी हमारे के इसी तरह से आपका आवाज़ आएगा। दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि कितने ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर वॉइस को लेकर के। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको अब प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये मुझे उम्मीद है। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और अपने भाई को थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट दिखा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।